नमस्कार साथियों। आशा करता हूँ आप अपने परिवार सहित बहुत ही बढ़िया होंगे। आज हम बात करेंगे खांसी जुकाम के बारे में। खांसी जुकाम वैसे तो एक सामान्य प्रक्रिया है जिससे शरीर के अंदर की सफाई होती है और ये होना बहुत ज़रूरी भी है। लेकिन जब ये लंबे समय तक होता है तो उस समय पेशेंट को काफ़ी परेशानी होती है। ये लगभग हर उम्र के व्यक्ति में होने वाली बीमारी है, चाहे छोटा हो, बड़ा हो या कोई जवान हो। इससे कोई भी नहीं बचा है, क्योंकि जीवन में कभी न कभी जुकाम सभी को हो ही जाता है। अगर थोड़ा बहुत जुकाम हो तो कोई समस्या नहीं होती, लेकिन जब इसकी मात्रा बढ़ जाती है तो ये हमारे लिए काफ़ी परेशानी पैदा कर सकता है। इसलिए आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी मेडिसिनों की जो जुकाम के लिए काफ़ी कारगर साबित हुई हैं। आइए बात करते हैं उन मेडिसिनों के बारे में। जुकाम की प्रथम श्रेणी में जो दवाई आती है वो है एकोनाइट 30। एकोनाइट 30 उस जुकाम के लिए है जो आपको अचानक हुआ हो, यानी जैसे आप 2 घंटे पहले तक ठीक हों और अचानक आपको जुकाम हो गया हो, भले ही गलती आपकी कोई भी रही हो। गलती में जैसे कई बार ठंडा पानी पी लेने के बाद हमें तुरंत जुकाम हो जाता है, या कहीं बाइक आदि के ऊपर हम बैठकर कहीं गए तो आते वक्त जुकाम हो गया, या कोई ऐसी चीज हमने खा ली जिसके खाने के बाद हमें जुकाम हो गया। इस तरह के अगर लक्षण जुकाम में हैं तो आप एकोनाइट 30 ले सकते हैं। इसको लेने के लिए आप दिन में 3 बार प्रयोग करें, सुबह, दोपहर, शाम। इसकी 4-4, 5-5 बूंद एक घूंट पानी में मिलाकर ली जा सकती है। प्रथम श्रेणी के जुकाम में यह बहुत ही बढ़िया दवाई है। तो आइए बात करते हैं दूसरी दवाई की, फेरन फॉस्फोरिका। जब जुकाम सेकंड स्टेज में आ जाए, आपको हल्का बुखार होने लगे, नाक से पानी आना लगे और बदन में हल्का हल्का दर्द होने लगे, तब आपको फेरन फास्फोरिका को ले लेना चाहिए। ये है सेकंड स्टेज की बहुत ही अच्छी दवाई है और इसे भी आप दिन में 3 बार 4-4, 5-5 बूंद खाना खाने से पहले ले सकते हैं। इसका भी बहुत बढ़िया रिजल्ट है। आइए बात करते हैं अगली मेडिसिन की। अगली मेडिसिन की बात करें तो आर्सेनिक एल्बम 30। जब जुकाम ज्यादा पकने लगे और वो पकने के बाद लंबे समय तक बना रहे, बिल्कुल ऐसा लगे जैसे आपकी नाक अंदर से बिल्कुल छिल गई हो, नाक गर्म महसूस होने लगे, आपके बदन में भी काफी दर्द रहने लगे, सूखी खांसी आपको दिन में भी परेशान करे और रात को ज्यादा बेचैनी हो, उस समय आर्सेनिक एल्बम 30 4 बूंद दिन में 3-4 बार एक घूंट पानी के साथ हमें लेनी चाहिए। इससे आपको इस परेशानी से काफी निजात मिलेगी। तो आइए बात कर लेते हैं इससे अगली मेडिसिन की, इपोटोरियम 30। तेज बुखार के साथ अगर आपको गला चीरने वाली खांसी हो और आपको लगे कि आपकी छाती बिल्कुल भारी हो गई है, खांसते समय आप छाती को पकड़कर खांस रहे हैं और साथ में बदन दर्द भी है, काफी तेज बुखार है, तब आप इस दवाई को दिन में 4 बार 4-4 बूंद एक घूंट पानी में मिलाकर ले सकते हैं। इससे आपकी यह समस्या बिल्कुल ठीक होने शुरू हो जाएगी। तो आइए बात करते हैं फाइनल लास्ट मेडिसिन की। तो आइए उसके बारे में भी जान लेते हैं। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं जुकाम की अंतिम दवाई की, जिसका नाम ही अंतिम टार्ट है। जी हाँ, अंतिम टार्ट 30 यही दवाई का नाम है। जब आपको लगे कि छाती में बलगम पूरा भर गया है और वो बिल्कुल कम मात्रा में बाहर निकल रहा है, यानी आप खांस खांस कर परेशान हो रहे हैं लेकिन बलगम निकल ही
उसके साथ-साथ आपकी छाती में धड़-धड़ की आवाज़ भी आने लगी है, तो आप समझ लीजिए कि आपको अंतिम टारक की ज़रूरत है। इसकी 4 बूँद आप दिन में 3 बार लीजिए 1 घूँट पानी के साथ। लगातार इसको 4-5 दिन तक लेंगे तो आपको पूर्ण रूप से आराम आना शुरू हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको जुकाम से संबंधित दवाइयों के बारे में बताया, ये जितनी भी दवाई हैं ये आपको सभी खाली पेट ही लेनी है और इनको कम से कम दिन में 3 बार ज़रूर लें। इसके साथ-साथ इन्हें लगातार 5 से 7 दिन तक आप अगर लेंगे, तो जुकाम से लगभग आप बिल्कुल अपने आप को मुक्त कर लेंगे। तो आइए मिलते हैं अगली वीडियो में इसी तरह की एक नई जानकारी के साथ। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको वीडियो ज्ञानवर्धक लगा हो, तो इसे आगे अपने दोस्तों को फॉरवर्ड कर दीजिए, इसे लाइक कीजिए। तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।